माधापुर पुलिस ने दोपहिया गाड़ियों की चोरी में मुलविस 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है और उनके कब्जे से 2.80 लाख रुपए मालियत की 5 दोपहिया गाड़ियों को जब्त कर लिया गया। पुलिस ने सो वेंकट 19 साल और चंदागिरी जीवन 18 साल को पर्वतनगर माधापुर में गाड़ियों की जांच के दौरान गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलजिमान से अपने अंदाज में पूछगछ की, जिस पर दोनों ने एतराफी जुर्म किया। उन्होंने कहा कि दोनों मुलजिमान पार्क की गई 2 पहिया गाड़ियों को निशाना बना रहे थे और चोरी की वारदातें कर रहे थे। माधापुर पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है।